अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अब मैम कैसे हैं आप? ठीक ठाक। मैम आई एम सना, आई एम बिग फैन मैम। ओके ओके बेटा, एक मैम मैं बड़ी मुश्किल से मुझे उन्होंने अंदर इंटर होने दिया। मैं आपकी बहुत बड़ी फैन हूँ। ओके बेटा, लाइव जा रहे हैं बेटा। क्या मैम एक प्लीज मेरी बात सुनिएगा। असद मैं 20 चक्कर लगा चुकी हूँ, मुझे यहाँ पे कोई आने नहीं दे रहा। मैम आपकी बहुत बड़ी फैन हूँ, मैं आपको बचपन से देखती आ रही हूँ। अच्छा, हम लाइव जा रहे हैं बेटा, लाइव जा रहे हैं। मैं आपसे बात मैंने नहीं जाना मैम, प्लीज आप रुक सकती है मैम, मैंने नहीं जाना। अली मैं आपकी शो होस्ट बनना चाहती हूँ। जब्बार शाबाश बेटा। अब हाथ औरत है, हाथ कैसे लगाओगे बेगैरत? पागल हो गया। मैं मेरी बात सुनिए प्लीज, मेरी बात सुन ले मैम प्लीज। चलो चेहरा दिखाओ अपना। ऐसे नकाब में तो होस्टिंग करोगी तुम या चेहरा दिखाना है? चेहरा मैम मैं नहीं ना दिखा सकती। क्यों? मैम चेहरा नहीं दिखा सकती। अरे मेरे घर वालों ने मुझे इजाजत नहीं दी। क्यों? वो कहते हैं आप लाइव नहीं आ सकती। अच्छा चलो मुझे दिखाओ, इधर मैं इधर देखो, कैमरे पे ना दिखाओ, मुझे दिखाओ। चल खड़ी हो, आ जाओ। अच्छा मैं कैमरे में दिखाई नहीं रही, मुझे दिखाओ। वो खैरत शर्म मैम है, तू मर्द। आई एम सॉरी मैम, तू मर्द निकला इधर। मैम मैं आपका बहुत बड़ा फैन हूँ मैम। मैं रियली में बहुत बड़ा फैन हूँ मैम। सॉरी मैम, सॉरी। तू लड़की बन के आया था मैम, सॉरी। ओह माय गॉड, बन के आया था तू। ओए अल्लाह है बेगैरत। मैम सॉरी मैम, शर्म नहीं है तुझे? ओए अल्लाह है तू मर्द तू। मैम सॉरी मैम। ठीक है, इतनी देर से तमाशा कर रहा है लड़की बन के। नाज़रीन मेरे साथ आज प्रैंक हो गया लाइव और मेरी पूरी टीम मुलव्वस थी और इस लड़के के साथ मिलके ये प्रैंक लाइव गया है और मैं इस चीज़ को कभी नहीं भूलूंगी और मैं इसका बदला भी लूँगी इनसे, मगर ऑफ द कैमरा, क्योंकि उन्होंने मेरे साथ कैमरे के सामने ये सब कुछ किया है। उनको तो मैं पूछूंगी। ये बताओ वैसे प्रैंक अच्छा था, बुरा नहीं लगा? लेकिन आपने उनका बदला तो मुझसे लिया ना। पता है कितना जूता मुझे जोर से लगा है, अभी तक मेरे पेन हो रहा है, इधर भी कमर में और इधर बाजू में भी। नहीं तो मैं तुम्हें लड़की समझ के कितना प्यार, कितना लिहाज, तुम्हारा ख्याल, और तुमने आगे से। लेकिन उसके बगैर मैं आपको मिल भी तो नहीं ना सकती थी। अच्छा। यही तो तरीका था एक मिलने का। मरे अब तो सही बोलो। अच्छा ये बताओ, ये जो प्रैंक करती हो मोस्टली लोगों के साथ, फिर वो मतलब करते हो तो फिर ये कितना कोई कमा लेते हो, कितने पैसे आ जाते हो, तुम कितनों को बेवकूफ़ बना चुके हो इस चैलेंज से? क्या करते हो? कमाना तो नहीं होता यहाँ पे, यही है कि अगर कोई बंदा कॉल कर रहा होता है तो अगर उनसे कोई बातचीत होती है, ठीक है, तो एक्चुअली हर लड़की में एटीट्यूड होता है। एटीट्यूड ना दिखाएंगे तो पैसा कौन सेंड करेगा, ठीक है, बात ना करेंगे तो फिर ही पैसा आएगा। हम लड़की डिफरेंट तरीके होते हैं। आप अपने ड्रिप लगा के स्टेटस लगा सकती हैं कि यार मैं बीमार हूँ, ठीक, उनको समझ आ जाती है कि यार नीड है, पैसे क्या हो सकता है, फिर अगला बंदा अमाउंट बड़ी सेंड करेगा। ऐसे तो इजी, अगर इजी लोड ही करवाना है तो वो ज़्यादा से ज़्यादा कितने 500 का कर देगा। तो कैश मंगवाओ ना, कैश। अभी तक और क्या तरीके के ड्रिप लगा के स्टेटस लगा दो और तरीके। ईद, तो लोगों से पैसे इस तरह ठग लेते हो। बड़ी ईद आती है, छोटी ईद आती है, क्योंकि उसमें भी आपको पता है लड़कियों ने ज्वेलरीज लेनी होती है, कॉस्मेटिक्स का जो सामान लेना होता है वो कहाँ से लेना है, तो वही थी कि कैश। पता है लड़की मैंने तो पहनना नहीं है तो वो कैश, बटन कैश। और एक मेरा दोस्त था, उसका आगे से दोस्त था, वो उसको रोज़ तरले करता था कि यार किसी लड़की का नंबर दो, किसी, मैं तो सर्दियों से, कई सदियों से मतलब सिंगल हूँ, मेरे पास किसी लड़की का नंबर नहीं है। तो उसने थक हार के ना, तो उसने कहा यार नाज़िम तेरी मेहरबानी, उसने भी उसको नंबर 2000 का दिया, 2000 का उस बंदे को, उस वो जो दोस्त का पहले दोस्त उसको ठगा उसको ठगा, कहते यार मुझसे पैसे ले लो तो मुझे ना किसी लड़की का नंबर दे दो। तो वो मुझे फिर, वो मेरा दोस्त था, उसने कहा था यार आपकी मेहरबानी, लड़की की तरह इसकी तरह बातचीत कर लिए कर, पैसा तुम्हें बहुत खिलाएगा। मैं कहा नहीं यार मेरे पास इतना टाइम, मैं ऑलरेडी शूट वगैरह करता हूँ। कहता नहीं यार आपकी मेहरबानी, मेरी खातर कर ले। तो सबसे पहले उसकी कॉल आई तो मैंने हेलो अस्सलाम वालेकुम उनके, मैं बातचीत की ना थोड़ी बहुत ही, ठीक है, तो आपका ना ऐसे ऐसे मुझे नंबर दिया, वो कह रहे बड़ी वो क्या आवाज़ है आपकी, सबसे पहले तो ठीक है बड़ी क्यूट आवाज़ है, तो आपका मुझे नंबर ऐसे ऐसे दिया दोस्त ने, तो आपसे बातचीत। मैंने कहा सॉरी मैं इतना, मेरा स्टैंडर्ड लो नहीं है कि मैं आपसे बात करूँ। तो कहता सॉरी मैं समझ, पिंड था दे लोग होंगे ने, फिर ऐसी बात करते करते उनका टाइम पास करते अच्छा गेड़ा लगा लेते हो, अच्छा ठग लेते हो। मतलब अच्छी खासी महीने की इनकम हो जाती तुम्हारी लोगों को बेवकूफ बना के। अपने थोड़े खर्चे हैं, ऐसे थोड़ी है। महंगे महंगे मोबाइल रखे हुए तुमने है?
या कोई मोबाइल भी लेके देता है? मोबाइल, अब जो बाहर के ममालिक के लोग हैं, यूके अमेरिका, वो भी बातचीत करते रहते हैं, तो वो डेफिनेटली मोबाइल के अलावा क्या लेके देख सकते हैं। अच्छा, सबसे अच्छी दिहाड़ी क्या लगती है जो इस तरह की अभी तक कोई ऐसी लगी तो होगी? सबसे बड़ी दिहाड़ी कौन सी लगी होगी? किस बात पे लगी, क्या गेड़ा लगाया? मुझे बहुत बैलेंस शेयर किया था। अच्छा, बहुत ज़्यादा। वो कहता है बस, मुझे कहता था कि व्हाट्सएप पे वीडियो कॉल करो। मैंने कहा व्हाट्सएप पे वीडियो कॉल क्या, मैं भी तुम्हें ब्लॉग कर रही हूँ। कहता तुम मैंने गल कर लिया कर थोड़ी जी, तो बट मैंने ब्लॉक ना करें, तो बट फिर क्या करें, फिर बातचीत थोड़ी बहुत। मेरी आवाज़ में क्यूटनेस, और मतलब मैं आपको क्या बताऊं, इतनी है कि अगला बंदा टोटली इम्प्रेस हो जाता है। तुम वैसे लोगों को मशवरा दे दो पैसा कमाने का। जो घर बैठी आवाम है ना, वैसे सुस्त काहिल मरी पड़ी है, वैसे भी मरी पड़ी है, वो औरत के नाम पे तो और मर जाएगी, तो फिर वही अच्छी खासी जगह। पैसे कितने को तुमने कमा लिए? सबसे बड़ी दिहाड़ी कौन सी लगाई थी? अमाउंट में भी बताओ, ये चीज़ में बताओ। वो घर शर भी मिल गया क्या तुम्हें दिहाड़ी पे? मेरा जो गाड़ी शाड़ी बाइक, मेरा एक अंकल है, उसका आगे से दोस्त है, वो मेरा जो अंकल है ना, वो होता है लंदन, ठीक है, तो उसका आगे से दोस्त है, उसने प्रैंक करवाया था मेरे साथ, लेकिन उसको बिल्कुल नहीं पता था, यकीन करें कि उससे मैंने एक मोबाइल लिया था। ये ऐसा होता है कि मैं कभी किसी से रैंडमली, कभी ऐसा नहीं हुआ, ठीक है, होता है अगर थोड़ा सा रेफरेंस होता है तो लिंक्स होते हैं, तो उसके जरिए मामले प्रैंक कर लिया, फिर बाद में मैंने उनसे बीच में ये जो दोस्त वगैरह हैं तुमसे ये भी कमीशन मांगते हैं, एजेंट बन जाते हैं, हमने बंदा दिया था तो हमें हिस्सा दो। कमीशन तो ऑलरेडी उन्होंने खा ही लिए ना, अगर जिन्होंने मुझे नंबर दिया है पहले उनसे खा लिया, तुम ये कहते हो वो खत्म कहानी? वो खत्म। अच्छा। देखो वो मेरा दोस्त था, उस दोस्त ने अपने दोस्त को 2000 का मेरा नंबर दिया था कि ये लड़की का नंबर है, मैं आपको 2000 का प्रोवाइड तुम उससे ज्यादा उससे पैसा खा चुके हो गए। अम्मी नहीं तुम्हें जुटी लगाती है बकवास करते? एक बहुत सारी। अच्छा, गुस्सा करती है अम्मी बहुत? तो जो लड़कियों वाले जो गिफ्ट मिलते हैं वो अम्मी को दे देते हो, बहनों को दे देते हो क्या? गिफ्ट नहीं मिलते, कैश। अभी क्या करते हो आजकल? मैम आजकल मैं प्रैंक शूट ही करता हूँ, और अब तो हर किसी को पता है मेरा कि मैं वीडियोस वगैरह बनाता हूँ टिकटॉक पे। फिर पूरा नाम क्या है आपका? मेरा नाम आरजे नाजिम ऑफिशियल के नाम और से। आपका टिकटॉक भी इसी नाम से अकाउंट है? ऑलरेडी जितने मेरे प्लेटफॉर्म है वो सारे इसी नाम से, और अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन दुनिया में हर कोने में मेरा नाम है, मुझे लोग जानते हैं। देखिए जी, बहुत प्यारा बच्चा है, आज मुझे यहाँ पे प्रैंक कर गया, तो टैलेंट में आपको तो ये समझा सकती हूँ कि टैलेंट है तो मुझ जैसी लड़की को प्रैंक कर गया, वरना मैं तो सामने वाले को फ़ौरन पहचान लेती हूँ। तो आप इनका अकाउंट लाइक कीजिए, एक एंटरटेनमेंट कंटेंट है और मज़े का कंटेंट है, ऑल ओवर द वर्ल्ड इनको देखा जा रहा है। इनके टिकटॉक को फॉलो कीजिए ताकि एंजॉय कीजिए इस तरह के कंटेंट को, और मज़े के प्रैंक है तो आपको एंजॉय करने में मतलब अच्छा लुत्फ़अंदोज़ होंगे आप। तो थैंक यू सो मच बेटा, और बहुत सारी मेरी बेस्ट विशेज़ है तुम्हारे लिए कि आगे तुम कुछ बहुत अपना नाम कमाओ, बहुत अच्छे प्लेटफॉर्म्स में एक्टिंग भी करो, ठीक है। अब तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं, मेरा फैमिली कंटेंट है, फैमिली में लोग मुझे देखते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह पसंद करते हैं, लेकिन वल्गैरिटी कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। मेरा काम है लोगों को फेस पे स्माइल लेके आना। ज़्यादातर तुम लड़की बनते हो? जी, लड़की के गेटअप में कर लिया, वैसे किसी बैठे किसी रेस्टोरेंट में किसी लड़की की आंखों पे हाथ रख के उसके साथ प्रैंक कर लिया। तो चलो अब ये जो है, अगर आपने किसी, देखें ये जो काम प्रैंक करते हैं इसको एज इट इज़ प्रैंक ही लीजिएगा, इसको सीरियस ना लीजिएगा। मुझे तो बहुत अच्छा लगा, एंटरटेनमेंट के लिए देखना चाहिए। और मैं आपसे मुलाकात करूंगी कल। देखते रहिए मॉर्निंग विद फिज़ा, नए कॉन्सेप्ट के साथ, नए कंटेंट के साथ।